वेलकम बैक टू अ ब्रांड न्यू व्लॉग। तो भाई दोस्तों का आज नया व्लॉग देते हैं। तो कल आपने देखा था जी, हम डिंगी खोई मंडी गए हुए थे, उधर आपके लिए वीडियो बनाई थी। तो इंशाल्लाह से अब नेक्स्ट हम जाएंगे ये खन्नापुल मंडी संडे वाले दिन। तो मैंने कहा चलो उससे पहले भाइयों को ब्रीडिंग ही दिखा दें कैसी जा रही है। ये बच्चा एक बार आ गया माशाल्लाह से। बच्चों की प्रोग्रेस ही देख लेते हैं कितने कितने हुए हैं, मैंने भी काफ़ी दिन हो गए नहीं देखे। तो माशाल्लाह से जी ये बच्चा बाहर आ गया। दो बच्चे ये आपके सामने पाल रहे हैं, एक ये पाल रहा है माशाल्लाह से, एक ये है और एक इसका ये आ गया। ये बड़ा अजाब बना देंगे मेरे लिए। इसका भी बच्चा माशाल्लाह से अच्छा पा रहा है, ये वाला बाहर घूम रहा है। और एक बच्चा ये है, ये चेक करें माशाल्लाह। बाकी ये फीमेल और मेल दोनों ने अंडे दिए हुए हैं। इनका पहले अंडे ख़राब हो गए थे, इसके मैंने अंडे उठा के इसके नीचे ट्रांसफ़र किए हैं, इसके अंडे उठा के इसके नीचे ट्रांसफ़र किए हैं। और इनका अंडा ख़राब था वो मैंने फेंक दिया। ये भी आया हुआ है जोड़ा, आजकल में अंडे उतार देगा। मैं ज़रा आपको एक बच्चा दिखाता हूँ जी, ये वाला बाहर छोड़ के बताना जी बच्चा कैसा है। चेक करें जी माशाल्लाह, क्या बच्चे का लेवल है जी, बहुत आउट क्लास बच्चा है। ये जो बच्चा है ना, ये इसका भाई है, ठीक है। ये जो है और ये जो दोनों बहन भाई हैं, वो अकेला है, वो इनका बच्चा है, ठीक है। वो वाला जो पिंक कड़ी वाला है, एक मल्टाई कड़ी वाला ना, एक पिंक कड़ी वाला। पिंक कड़ी वाला 96 नंबर है, मल्टाई कड़ी वाला 15 नंबर है, और ये भी 15 नंबर है, ठीक है। इनका बच्चा 50 नंबर बड़ा हो गया था, वो उधर छोड़ दिया था। 84 नंबर का एक बच्चा ये है और एक बैल है, ठीक है। और अल्लाह भला करे आपका, ये जो है मेरे 86 नंबर, एक ये है और एक ये है। और ये दोनों 64 नंबर, इनकी वीडियो मैंने शॉर्ट पे लगाई हुई थी। तो बाकी भैया दोस्तों, इस बच्चे का मुझे ज़रूर बताना और देख के माशाल्लाह बोलिएगा। तो बताइएगा जी बच्चा कैसा है। बहुत आउट क्लास बना हुआ है माशाल्लाह से, बहुत प्यारा बच्चा बना हुआ है। ये इसका दूसरा भाई है। और ये जो है ना, ये उन ब्लैक वाले बच्चों की माँ है। इस ब्लैक वाले बच्चे की ये माँ है और साथ ये रामपुरी नार लगा हुआ है, ठीक है। तो मैं ज़रा आपको इसका दूसरा भाई भी दिखा देता हूँ। दूसरा बच्चा ये वाला जी रामपुरी स्ट्रक्चर में निकला। ये 3 बच्चे ऑलरेडी सामने खड़े हैं आपके। माशाल्लाह बच्चे देख के माशाल्लाह लाजमी बोलिएगा। तो बाकी इंशाल्लाह से आपको साथ वाले खुडे में भी दिखाता हूँ। 50 नंबर ये बैठा हुआ है सामने। मैं ज़रा उधर से चल के आपको दिखाता हूँ। ये अब बाहर आना शुरू हो गया, मैंने कहा चलो इन्हें आने दो, घूमने फिरने दो, इन्हें थोड़े से बड़े हो जाए, 10-15 दिन तो घूमे फिरें, फिर ठाक उधर कर देंगे। तो 10-15-20 दिन बाद फिर इनको उड़ाते हैं, अल्लाह खैर करेगा। तो ये मल्टाई रंगों वाला बच्चा जो पकड़ा था, ये भी माशाल्लाह 7 पार का हो गया, इसको भी उड़ाएंगे। ये मादा है जो उस दिन पकड़ी थी। और ये 50 नंबर जी अपना, ये सामने बैठा हुआ है। उसके बाद ये हाथी अपना, और ये तीसरा बड़ा जोड़ा है। इस मादी ने अंडे डालने, इसके नीचे अंडे ट्रांसफ़र करेंगे। ये बच्चे मैं आपको बाहर निकाल के दिखाता हूँ और 53 नंबर भी आपको दिखाता हूँ जी। माशाल्लाह से बहुत अच्छे बच्चे निकाले हैं जी, गोल्डन ने भी तगड़े बच्चे हैं। इनकी माँ ये सामने है जी, ये लाल आंखों में माँ है और बाप इनका बाहर है, बड़ा गोल्डन। मैं आपको दिखा देता हूँ बाप, ठीक है। ये एक बच्चा है, दूसरा भी मैं आपको बाहर छोड़ के दिखा ही देता हूँ। ये चेक कर लीजिए। हमारा ये दोनों बच्चे हैं जी, माशाल्लाह से बहुत आउट क्लास बच्चे निकाले हैं जी। माँ इनकी बहुत आउट क्लास है। बाप भी दिखाता हूँ आपको, उससे पहले आपको 53 नंबर बच्चे का शो करवाते हैं। ये जी 53 नंबर बच्चा अच्छा पाल रहा है। ये अपना शेखों वाला नर माशाल्लाह से। तो बाकी और आपके सामने है जी, ये 2 बच्चे, इनको अंदर छोड़ते हैं, ये ना हो के मारे। 2 बच्चे आपको बताएं जी कैसे लगे हैं। बाकी ये अपनी जीरी बैठी हुई है, ये 50 नंबर, ठीक है। ये स्लेटी काला इसका ऊपर है, ये इनका बाप है जी गोल्डनों का। माशाल्लाह से बाप देखें आप, क्या चीज़ है, लेवल है जी बाप का। माँ भी लेवल की, लेकिन बाप बहुत लेवल का है। बाकी ये अपना चीना, ये अपनी काली, ये बड़ा गोल्डन, ये 35 वाली, ये चीने ने 35 वाली लगा दी है। ये शेखों वाला नर
ऊपर टेढ़ी पट्टी, 7 काला बच्चा। तो ये बड़ा 50 नंबर जोड़ा माशाल्लाह से चेक करें। तो 7 सब्सक्राइबर ने कबूतर देने आज कल, उसने मुझे बुलाया था ले जाओ, लेकिन मैं मंडी चला गया था। तो आज चलते हैं उनसे कबूतर लेके आते हैं। ये 50 नंबर जोड़े का शो करें आप माशाल्लाह से। तो आज चल के उससे कबूतर भी ले आते हैं, फिर चलते हैं आपको दिखाते हैं मज़ीद। वो वीडियो इंशाल्लाह से एक अलग बनाएंगे, जिस सब्सक्राइबर ने दिया उसका नाम भी बताएंगे और फिर आपको बताएंगे जी कि क्या क्या था। और बाकी कल एक मंडी की भी वीडियो बनानी है, तो इंशाल्लाह से माइक भी ले आए हैं, कल जाएंगे मंडी की वीडियो बनाने। तो बाकी फिर आपको मज़ीद शो करवाएंगे। तो ठीक है, अगर वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, दुआओं में याद रखें।